अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मेरे केज में माशाल्लाह बजीज़ ने बच्चे दिए थे और मुझे उनकी एक बात समझ नहीं आती। वो बच्चों को थोड़ा बड़ा करके अपने घर से निकाल देते हैं, उनको घर आने नहीं देते, जबकि वो बच्चे अभी ठीक से फ्लाई भी नहीं कर पाते। तो ऐसा ही केस यहाँ पर हुआ है। और अब तक तो सुना था कि मोर को अपने गंदे पाँव बिल्कुल नहीं पसंद। जब भी ये दोनों मोर जो है ना, इनके पैर साफ़ रहते हैं, ये सारा दिन अपने पैर इस पानी में डाल डाल देते हैं। ये मैं ख़ास इनके लिए ही भरता हूँ, पीने के लिए वो वाला है, और इन मोरों के लिए मैं ये डाल के रखता हूँ ताकि ये अपने सारा दिन इसमें पाँव गीले करके रखें और इनके पाँव साफ़ रहें, तो इनको भी अच्छा लगता है ऐसा करने से। और यहाँ पर ये चेक करें मेरे बच्चीज़। इनको आज मैंने बहुत ज़बरदस्त डाइट दी हुई है। इनको मैंने पालक खिलाई है, बहुत सारे मेन्यू मैंने आज इनके लिए इकट्ठे किए थे और वो सब मैंने इनको खिलाए हैं। बाकी वहाँ ऊपर चले गए हैं और ये वाले भी बैठे हैं यहाँ पर। और ये जो पैरट फीमेल है ना, सुबह से अंदर बैठी हुई थी और अभी बाहर आई है, बस अभी अभी बाहर आई है। और इसका मेल जो है वो अभी तक अंदर ही बैठा हुआ है, शायद ये अंडों पे है, अंडे देगी। जो भी मसला है, बस हमें इसके अंडे चाहिए। ये कश्मीरी राह पैरट का पेयर है और जल्दी से अंडे दे दें, फिर इनके बच्चे आने के मेरे केज में। लाइक मेरे इन ग्रीन की तरह इन्होंने भी अंडे दिए थे, फिर बच्चे दिए। अब इनका बच्चा यहाँ पर खैर से फ्लाई करने लगा है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि बजीज़ बजीज़ जो मेरे यहाँ पर कुछ पेयर हैं, उन्होंने अंडे दिए थे, फिर उन्होंने बच्चे भी दिए हैं। और उनकी पता नहीं एक आदत ऐसी है कि बच्चों को थोड़ा पाल के घर से बाहर निकाल देते हैं, जबकि वो बच्चे ठीक से फ्लाई भी नहीं कर पाते और यहाँ वहाँ भटकते रहते हैं। फिर ज़या भी ऐसे हो जाते हैं अगर हम ध्यान ना करें तो ऐसा ही केस यहाँ पर मेरे साथ भी हुआ है, बट मैंने उनकी देखभाल कर ली। ये चेक करें, ये तीनों बच्चे हैं बजीज़ के और इस वक्त मेरे हाथ में ये बहुत ढीले भी हो चुके हैं। मैं इनको रिपेयर कर दूंगा, जल्दी ही इनको रिपेयर कर दूंगा। और जब तक मैं इनको अपने पास रखूंगा, जैसे ये इनकी ठीक से खुराक करूंगा और जैसे ये बिल्कुल परफेक्ट फ्लाई करना सीख जाएंगे, तो इनको मैं यहाँ पर अपने केज में फ्री हैंड दे दूंगा और यहाँ पर ये अच्छे से फ्लाई करेंगे और घूमेंगे फिरेंगे अपने पेरेंट्स के साथ और बाकी पेरेंट्स के साथ उनकी तरह ही। तो ये चेक करें, ये तीनों बच्चे हैं माशाल्लाह, इनके कलर भी बहुत अच्छे हैं, ज़बरदस्त कलर है। और जो मैं जिसको टेम कर रहा हूँ ना, और जो मेरे पास है मेरे केज में, घर मेरे रूम में रहता है, वो भी इन्हीं का भाई है। इन्होंने दिए थे 5 बच्चे और एक मैंने ले लिया, बाकी 3 ये हैं और एक अभी तक वो उस कुंडे में बैठा हुआ है। तो एक और कुंडा भी है और उसमें भी इनके बजीज़ के बच्चे हैं और इंशाल्लाह वो उम्मीद उनसे अच्छी है कि वो ठीक से इनको पालेंगे, इनकी तरह निकाल नहीं देंगे। मैं इनको वापस कोशिश करूँगा कि इनको घर में ही रख दूँ, इनको बाहर ना ऐसे छोड़ दूँ। 1-2 दिन अंदर रहेंगे, बिल्कुल ओरल पे आ जाएंगे, फिर ये उड़ना अच्छे से सीख जाएंगे और ये बाहर उड़ेंगे, घूमेंगे फिरेंगे। तो ये मोर यहाँ पर पता नहीं क्यों इन पैरट्स के साथ लड़ते भी हैं, जब भी मुझे डर रहता है कि ये इन बच्चों को हर्ट ना कर दें। माशाल्लाह इसकी आसान चेक करें, कितना खूबसूरत है ये। चल बेटा एक और लगा दें। ये चीज़ देखें कितना खूबसूरत है ये। और वो जो है ना, वो मेरी गिनी फॉल का बच्चा है, चेक करें। इसको मैंने यहाँ अंदर रखा है, माशाल्लाह बड़ा हो गया। ये भी इनके साथ रहता है, तीतरों के साथ घूमता है फिरता है। और ये मेरे वाइट डव लव बर्ड्स, ये चेक करें, अजानों पे अजानें दे रहा है माशाल्लाह। और अभी मैं इनको वापस इनके घर में छोड़ता हूँ ताकि अपने माँ बाप के साथ 1-2 दिन और रहें, फिर ये बिल्कुल ईज़ी हो जाएंगे, कंफर्टेबल हो जाएंगे उड़ने के लिए, घूमने के लिए, किसी को फेस करने के लिए। अभी मैं जल्दी से इनको इनके घर रखता हूँ। और एक और चीज़ मैंने दिखानी है अपनी वीडियो में, जल्दी से अभी दिखा देता हूँ। और दूसरी बात मैं ये कहने वाला था कि मेरे जो ये वाइट डव्स हैं ना, इन्होंने अंडे दिए। वो देखें, वो सामने वो बच्चे मुंह निकाल के बैठे हुए हैं। और एक ये पेयर है, इनके इसमें अंदर घोंसला है, लेकिन इसमें अंडे हैं या नहीं मुझे नहीं पता चल जाएगा। बट मुद्दा ये है कि मेरे वाइट डव ने अंडे दिए थे और खैर से अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने भी बच्चे निकाल दिए हैं।
ये पेयर है पूरा, एक ये बैठा हुआ है और एक ये बैठा हुआ है, और ये अब जाएगी घोंसले में। मुझे तो यही लग रहा है कि घोंसले में जाएगी अपने बच्चों के पास उनको फीड करवाने। ये चेक करें, लाल आंखें, पंजे कितने खूबसूरत हैं इनके यार। इनका नस्ल में बाहर बढ़ाऊँगा, देखिएगा आप लोग, इनका नस्ल में बाहर बढ़ाऊँगा। ये देखें, ये चली गई अपने घोंसले में, और इसके ये देखें, ये बच्चा है, एक बच्चा निकाला है इसने, और बाकी दूसरा अंडा ख़राब किया था वो मैंने फेंक दिया। तो इसने एक बच्चा निकाला था और माशाल्लाह बड़ा भी हो चुका है। और एक ये आई है इस घोंसले में, शायद ये यहाँ पर अंडे देगी या घोंसला बना रही है, मैं चेक कर लेता हूँ। ये अभी जगह पक्की कर रही है अपनी। मैं थोड़ा इसको सीधा कर दूँ, थोड़ा टेढ़ा हो चुका है। हाँ जी, अब सही है। और इसका बच्चा बड़ा हो चुका है और कुछ अभी इसको अंदर रहने में थोड़ा वक्त लगेगा, बाहर आने में। वो चेक करें, बच्चे 2-3 इसमें बैठे हुए हैं और 2-3 अभी मैंने दिखाए, और एक ये पेयर है, इनके भी देखेंगे। तो अभी मैंने वो सारे बच्चे फिर से केज में डाल दिए, देखें ये रहे। और इन सबको मैं अभी अपने पास लेके जा रहा हूँ, इनकी एक अच्छी सी फीड करवाऊँगा, इनका पेट फुल भरूँगा ताकि इनकी सुस्ती और थकन जो भी ख़त्म हो जाए। एक बच्चा मुझे कहीं और नज़र आ रहा है, मैं देखूँ अगर ये बच्चा ही है तो। जो था भी बच्चा ही था, वेल अभी वो दरख्त पर चढ़ गया है बहुत ऊपर, तो मुझे लग रहा है वो थोड़ा एक्टिव है। जब भी ऊपर चढ़ गया है तो अभी फ़िलहाल मैं इनको लेके जा रहा हूँ अपने पास, इनकी फीड करवाता हूँ और इनका अच्छे से पेट भरूँगा। तो अभी मैं यहाँ पर करता हूँ वीडियो ख़त्म। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिए, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिए। अल्लाह हाफिज़।